वेलकम भाइयों, मैं शाहरुख मैकेनिक। आपकी एक गलती आपका मोटा खर्चा करवा सकती है। यह आप वीडियो पूरी देख लें। आप देख सकते हैं वायरिंग कैसी जली है, किस तरीक़े से जल चुकी है। ठीक है भाइयों, आपको करना क्या है, बस करना इतना सा है भाइयों कि अगर आपका फ्यूज जैसे 10 एम्पियर का है, अगर वो जला है तो आप उसकी जगह पे 10 एम्पियर का ही लगाएं। अगर वो बार बार जल रहा है तो उसको मैकेनिक को दिखाएं, 20 एम्पियर का फ्यूज नहीं डालें उसमें।